फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक ठाक हो। ये आप सोच रहे होगे मैं क्या कर रही हूँ। मैं ना ये देसी घी डाला है, इसके अंदर मैंने थोड़ा बेसन डाला है। ये मैं बना रही हूँ जैसे आपको जैसे बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा हो जाए, है ना, उस टाइम में छाती वगैरह जाम हो जाए, सांस नहीं आ रहा हो, तो ये इसको बोलते हैं शीरा। तो ये आपको खाना चाहिए, तो इससे आपका थोड़ा सा खांसी जुकाम को आराम मिलता है या ठंड लग जाए ज़्यादा, तो ये गरम गरम रात को सोने से पहले आपने इसको खाना है। ये इसमें मैंने घी डाला है सिर्फ अभी मैं इसको थोड़ा भून रही हूँ। इसको आपने अच्छे से भूनना है। इसमें से जब सूंधी सूंधी खुशबू आ जाएगी ना, उस टाइम में आपने इसको इसमें आपको मैं आगे आगे रेसिपी दिखाऊंगी, पूरी आपको रेसिपी दिखाती। इसको भी आपने भूनते जाना है और इसको आपने स्लो आंच पे भूनना है। फुल आंच पे नहीं करना है। अगर आप तेज़ आंच पे करोगे बेसन जल जाएगा, भुनेगा कम। ऐसे देखो, मैंने इसकी इतनी धीमी आंच रखी है, इतनी धीमी आंच रखनी है। मैंने दो चमचे बेसन के लिए छोटे टेबल स्पून, और नहीं 3 टेबल स्पून मैंने बेसन के लिए और 2 टेबल स्पून मैंने देसी घी के लिए। इसको हम हल्का हल्का अभी भूनेंगे इसको। जब इसमें से हल्की सी खुशबू, सौंधी सौंधी खुशबू आ जाएगी, तो तब इसमें हम बाकी इसमें रेमेडीज़ डालेंगे। ये देखो, आप देख सकते हो ये हल्का सा पीला था। ये देखो आप, इसका हल्का हल्का कलर चेंज होने लग गया है बेसन का। आप पहले भी आप इसको बेसन को पहले आप भून लो, फिर उसके बाद में घी डालो, फिर बाकी सामान डालो। मैंने इसमें पहले घी के अंदर इसको भून रही हूँ बेसन को। घी मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही डाला है क्योंकि ये थोड़ा पतला पतला बनेगा ना, तो ये पतला पतला ही बनता होता है। ये देखो, अब हमारा ये इसमें से खुशबू आनी शुरू होगी। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने हिसाब से डाल दीजिए, जितना आपको मीठा चाहिए। तो मैं इसमें सिर्फ ये वाले छोटे जो स्पून होते, नॉर्मल टीस्पून बोलते हैं जिसको, वो मैंने इसमें 4-5 डाले। अब मैं इसमें इसको कर लूँगी, फिर इसको थोड़ा सा हम हिला लेंगे। 2 मिनट सिर्फ रहेंगे शुगर डाल के, ताकि हल्की सी मिक्स हो जाए। देखो, इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया, ब्राउन सा होना शुरू हो गया हल्का सा। ये रेमेडी आपको सर्दियों में बहुत ज़्यादा काम आएगी। सर्दियों में लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम हो जाता है ना, उसके लिए अच्छी होती है ये। देखो, अब काफ़ी अच्छी खुशबू, जितना अच्छे से स्लो आंच पे आप भुनोगे उतने अच्छे से भुनेगा और उतनी अच्छी इसकी खुशबू आएगी आपको। अब हम इसमें 2 मिनट के लिए और भून लेंगे, फिर इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पे मैंने अभी 1 गिलास लिया। अभी देखते हैं इसमें कितना पानी डलेगा। वैसे मैंने एक जन के लिए सिर्फ बना रही हूँ। जैसे मैंने इसमें बेसन के 2 चमचे डाले। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप इसमें डबल कर दो, दो और डाल दो।
जितने जनों के लिए बनाना है उस हिसाब से आप 2 टेबल स्पून 2-2 करके और डाल दो, छोटे वाले जो। हिलाना है ये, इसको हमने अच्छे से हिलाएंगे। मैंने इसमें 1 गिलास ही पानी ऐड किया, मैंने आपको दिखाया था ये वाला, जिससे हम पानी पीते हैं। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए हिलाएंगे अच्छे से, जैसे हम कढ़ाई को हिलाते हैं वैसे। इसमें हमने गांठें नहीं पड़ने देनी, हिलाते जाना है, छोड़ना नहीं है इसको। पानी डालने के बाद बस 2 मिनट में ये बन के रेडी हो जाएगा। ये थोड़ा सा हल्का सा गाढ़ा होता है, थिक होता है पर पतला होता है। इसको जैसे सूप पीते हैं ना हम, सूप की तरह पीना चाहिए। और ये गरम गरम ही पीना चाहिए आपको, ठंडा नहीं पीना है। गरम गरम जैसे सूप पीते हैं वैसे फूंक मार मार के। पर ये ध्यान रखना, ये बेसन वाला कढ़ाई जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है और काफ़ी ध्यान से पीना पड़ता है। फ्रेंड्स, आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है प्लीज़ लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिए। ओके, बाय बाय फ्रेंड्स।